بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم, عید مبارک ٹو آل آف یو. جہاں کہیں بھی آپ ہمیں دیکھ رہے ہیں, ہم امید کرتے ہیں کہ عید آپ کی پرمسرت گزر رہی ہوگی, خوشیوں کے ساتھ گزر رہی ہوگی, اور ہم بھی اس لیے بہت زیادہ خوش ہیں کیونکہ ہمارے ساتھ شخصیت ہی ایسی موجود ہیں جن کے آنے سے ہمیشہ سی یہ اسمائل بھی آتی ہے, ایکٹیویٹی بھی بہت زیادہ ہو جاتی ہے, اور نہ صرف میری بلکہ جتنے لوگ بھی اسٹوڈیو میں موجود ہوتے ہیں یا پینل پہ موجود ہوتے ہیں, سب میں پتہ نہیں کون سا یہ میجک کریٹ کرتے ہیں کہ سب میں بڑی عجب سی فیلنگ ہوتی ہے. تو آج عید منا رہے ہیں ہمارے ساتھ ڈاکٹر عامر لیاقت. کیسی ہیں آپ؟ میں ٹھیک ٹھاک ہوں. اچھا یہ بتائیے کہ آپ کے ہسبینڈ ٹھیک ہیں؟ ایکسیڈنٹ ہوا تھا؟ ہاں جی بہتر ہیں, بہت بہتر. اللہ تعالیٰ صحت دے. آپ نے دعا کی تھی؟ میں نے تو آن ایئر دعا کری. ہاں بالکل بالکل, مجھے یاد ہے, اور آپ سب کی دعائیں ہیں کہ وہ بالکل ٹھیک ہیں. اللہ تعالیٰ صحت دے, تندرستی دے, ان کا سایہ آپ کے سر پہ تازہ سلامت رکھے, آپ خوش و خرم رہیں, سدا سوالم رہیں, اس طرح مسکراتی رہیں, ٹی وی پر آتی رہیں, ٹی وی پر جاتی رہیں, پھر دوبارہ آتی رہیں, پھر جاتی رہیں, پھر آتی رہیں, ان شاء اللہ. آمین سم آمین. اور دیکھیے آنے جانے میں وہاں کون آیا. واہ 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 واہ, یہ بات ہوتی ہے. السلام علیکم, کیسی ہیں طوبا؟ بہت اچھی لگ رہی ہیں. طوبا عامر لیاقت ہمارے ساتھ موجود ہیں. ہماری پہلی عید ہے. ہاں ماشاء اللہ, آپ دونوں کی پہلی عید. ہماری پہلی عید پی ٹی وی پر ہے. پہلی عید اور وہ بھی پی ٹی وی پر. پی ٹی وی پر آپ یہ سوچیے, پہلی عید پی ٹی وی پر. اچھا آپ سب سے پہلے بتائیں میں کیسی لگ رہی ہوں. آپ لگ نہیں رہی ہیں, آپ اتنی اچھی لگتی ہیں کہ لوگوں کو لگنے لگتی ہیں. یہ بات تو آپ نے بالکل بتا. اچھا باقی بھی جو لوگ اس کو انجوائے کریں گفتگو کو, وہ بھی میں بتاتی چلوں. ہمارے ساتھ علی محمد صاحب موجود ہیں, ایسٹرالوجر اینڈ ٹیرو کارڈ ریڈر, اینڈ آبویسلی آپ سب سے تو خاصی شناسائی ہے ان کی. جی بہت شناسائی. اور ہمارے ساتھ موجود ہیں ذیشان صالح, اس وقت کے ہمارے سنگر جو صوفیانہ کلام ماشاء اللہ. یہ عید مبارک ڈاکٹر صاحب. ذیشان صالح صاحب اینڈ انکل کنگ بھی ایک کونے میں موجود ہیں. انکل کنگ کیسے انکل کنگ؟ میں تو بہت ہی بالکل زبردست, بہت مزہ آ رہا ہے ان میں, اور ماشاء اللہ آپ نے زبردست قسم کے جو ہے وہ گیس بلائے ہیں, اور ان کو دیکھ کے تو میں بالکل حیران ہو گیا. انکل کنگ کو دائمی نزلہ ہے, دائمی نزلہ ہے, بہت پرانا ہے, سائنس کی پرابلم ان کو ہے, اس کے بعد یہ جب صحیح ہو جائیں گے تو پھر سے. آپ کوئی دوائی تو بتائیں ان کو. نہیں ان کو اسٹیم لینی چاہیے صرف, تاکہ سب اتر جائے اس کو. کچھ بھی آپ کے پروگرام میں آنے کے لیے پورے رمضان میں, لیکن آج اب آئے ہیں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے, مجھے بتا دیں دوائی, کوئی مسئلہ نہیں ہے, میں کھا دوں گا وہ. ہاں یہ کھا لیں گے بھائی دوا. نہیں دوائی کھانی نہیں ہے آپ نے, آپ نے دوائی سونگنی ہے. چلو ٹھیک ہے, تاکہ آپ کی ناک کھل جائے. اچھا مجھے لگتا ہے طوبا جو ہے نا وہ آپ کی باتیں بڑے غور سے سنتی رہتی ہیں. جب بھی کبھی آن ایئر بھی ان کی انٹری ہوئی رمضان ٹرانسمیشن میں, یا ہم ویسے بھی ان کو دیکھتے ہیں, تو ابھی بھی میں دیکھ رہی تھی بہت غور سے آپ کی بات سنتی. میں ہمیشہ ان کی بات ہمیشہ غور سے ویسے سنتے ہیں. اب غور ہی تو رہ گیا زندگی میں, ان کو مجھ پہ غور کرنا ہے, میں نے ان کو خود پہ غور کرنا ہے. جیسے ہم نے فیصلہ کیا. جی جی ہم دونوں ایک دوسرے کے ساتھ غور کریں گے تو پھر اور ہی میزائل بنیں گے. پھر اس کے بعد تمام چیزیں غور بہت ضروری ہوتا ہے. غور ضروری ہوتا ہے. تو کیا کیا سیکھا طوبا آپ نے ان سے؟ سیکھنے میں تو ویسے بہت کچھ سیکھا ظاہر ہے, کیونکہ ہم نے ساتھ کام بھی کیا ہے کافی ٹائم. جی تو سب سے پہلی بات تو یہ کہ ان سے اردو بہت اچھی سیکھی. اچھا اس کے بعد پھر ان سے ادب سیکھا. میں نے ان سے انگریزی سیکھی. حقیقت ہے. اچھا نہیں ایسا نہیں ہے. خیر الحمدللہ ان کی جو ووکیبلری ہے, کبھی کبھی میں بھی پریشان ہو جاتی ہوں کہ آپ یہ کون سے ورڈز آپ لے کر آ رہے ہیں, یہ تو مجھے پتہ ہی نہیں تھا کہ یہ بھی ایگزسٹ کرتے ہیں. انگلش میں بھی ان کی بہت اچھی ووکیبلری ہے ابھی, یہ جو ہے ڈاؤن ٹو ارتھ ہو رہے ہیں. لیکن ان سے میں نے بہت ادب بہت سیکھا ایک, اور سیکنڈلی ہے کہ ان کے زندگی کے ایکسپیرینسز سے میں نے شاید اتنی کم عمری میں بہت کچھ سیکھ لیا جو شاید میں 50 سال کی ہو کر بھی نہ سیکھ پاؤں. یہ بس انہوں نے بتانا ضروری تھا گفتگو میں, اتنی کم عمری میں میں نے بہت کچھ سیکھ لیا. اس کم عمری میں آپ سمجھ سکتے ہیں ان کی تعریف. بات تو تم نے کہ بڑی ہو جائے. میں نے کمری میں بہت کچھ سیکھا ان سے. یہ چلے تو لیکن میری بالکل. اچھا کھانا بنانا سیکھا طوبا یا نہیں؟ نہیں کھانا بنانا میں نے ابھی. کھانا کون بناتا ہے گھر میں؟ گھر میں یہی بناتے ہیں. کون کھانا بناتا ہے؟ یہ کبھی بھی جو ہے مجھ سے ویسے بنواتے بھی نہیں. تو اور کوکنگ کا ویسے شوق ان کو ہی شروع سے ہے. یہی بات ایسا کیسا شوق ہے, میں حیران ہوں آپ اتنے بزی ہوتے ہیں.
हमारे यहाँ अमूमन मर्द हजरात यही कहते हैं ना, हम इतने बिजी होते हैं ये किचन में, नहीं नहीं घर आते ही वो तो बस एक तरफ के। मैं कुकिंग मेरा पैशन है। अच्छा। मैं जब बहुत परेशान होता हूँ तो मैं कुकिंग करता हूँ, और जब मैं बहुत खुश होता हूँ तब मैं कुकिंग करता हूँ। ये तो बहुत जबरदस्त कुकिंग करता है। कौन सी कुकिंग बीच में चाहे बाहर से कहीं जो छोड़ भाई, मैंने देखा था म्यूजिकल खाना बनाते हैं, म्यूजिकल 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 एंड मैजिकल म्यूजिक, हाँ मैजिकल भी तो बनाते हैं। तो कुकिंग इसलिए मुझे बहुत अच्छी लगती है। आप कभी तशरीफ लाएं घर पे और हारिफ भाई के साथ आए, जरूर माशाल्लाह आपके साहबजादे को भी देखा है, सब आए हैं। उसको तो आपको बताने की जरूरत नहीं पड़ी। वैसे आमिर भाई से हमारी इतनी पुरानी मुलाकात है, जब बच्चे बिल्कुल छोटे थे, बहुत छोटे थे और काफी सालों। इनके शौहर जो है ना बड़े कमाल तबीयत के इंसान, बहुत प्यारे आदमी, बहुत प्यारे, और वो MBA किया हुआ उन्होंने। अच्छा जी जी, IBA से। नहीं ये भी अभी मुझे पता चला कि माशाल्लाह इन्होंने भी ये सीखे। देखिए ये सारा कुछ खत्म हो गया, सारे प्रोग्राम के डिस्कशन आपका शुरू, ये आर्ट इधर ही से आता है कि अपने से बात फौरन हटा के सामने किया। दोनों ने एक ही नहीं नहीं मैंने नहीं किया, चार्टर्ड अकाउंटेंट वही बता रहा हूँ, आने तो दो बोले। मैंने कहा कि इन्होंने भी यही किया वैसे मुराद ये कि उन्होंने मास्टर ऑफ बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन की, इन्होंने अकाउंटेंसी की। अब जहाँ एडमिनिस्ट्रेशन बिजनेस की होगी, जहाँ अकाउंटेंसी होगी, अगर दोनों मिल जाए तो कितना अच्छा कारोबार कर सकते हैं। क्या बात है, वैसे पॉइंट की बात है। चार्टर्ड अकाउंटेंट नहीं है? जी जी बिल्कुल। और जहाँ अदब और खूबसूरती पीटीवी का ऑडिट अगर आपको दिया जाए कर नहीं? हाँ नहीं, अभी तक मौका नहीं मिला, अभी तक इधर ही है, इधर ही लोगों को बुला बुला के उनका ऑडिट कर रहे हैं। अच्छा ठीक है। अच्छा जी, अदब और खूबसूरती मिल जाए तो क्या होगा ये देखें। अदब और खूबसूरती मिल जाए, अदब और खूबसूरती मिलने के बाद गजल होती है। गजल होती है, वाह क्या बात है। अगर अदब और खूबसूरती मिल जाए तो गजल होती है, और वो गजल फिर सूफियाना भी हो सकती है। एक बात बताएं, आप वैसे जब लोग एक दूसरे को जान रहे होते हैं और शादी से पहले का फेज होता है, उसमें आप बहुत ज्यादा अच्छे अच्छे मूड में मिलते हैं, बड़ा कुछ अच्छा होता है, एंड शादी के बाद कुछ भी हो, हर कोई ये कहता है कि जी मामला थोड़े से डिफरेंट होते हैं, आप एक दूसरे को ज्यादा बेहतर जान रहे होते हैं, ज्यादा प्रैक्टिकेबल होते हैं और ज्यादा सच निकल के सामने आते हैं। तो वो सच होने के बाद, मतलब छोटी छोटी चीजें, उसमें ये नहीं है कि कोई किसी किस्म की चीटिंग हो, मगर छोटी छोटी बातें हैं कि जी किसी को रोशनी पसंद नहीं होती, सोने से पहले जी लाइट्स बंद होनी चाहिए, तो किसी को रोशनी के मैं किताब पढ़ के ही सोऊंगा, किसी को पंखा तेज तो किसी को AC बंद, यू नो ऐसी बहुत सारी चीजें होती हैं। तो आप लोगों में कभी ऐसा? हमारा तो खैर ऐसा बिल्कुल नहीं है, इसका जवाब भी ये देंगे बहुत अच्छे तरीके से। उसकी वजह एक बात मैं जरूर कहना चाहूंगा कि लोगों को ये होता है कि शादी कर दी थी तो शादी कर लेते, 3 महीने या 3 साल तक रब्ता क्यों रखा भाई, या पहले से क्यों रब्ता रखा, शादी कर लेते। हमें सड़क पर चलते चलते किसी को भाई मुझे आपको शादी करनी है, चलो शादी कर लेते। आदमी मिलता है, रब्ता होता है, जानता है, अंडरस्टैंडिंग होती है, पूरी दुनिया में होता है। हम को जानवरों की जिंदगी नहीं गुजार रहे, हम इन चीजों में पढ़े ही नहीं कभी आज तक, हम तो इनफैक्ट एंजॉय कर लेते हैं। हाँ एंजॉय, वो अपना ये इनका होता है, इनका ये होता है कि अपना इनको मोबाइल पे गेम खेलना है, या बहन से बेचारी बात करती है, और किसी बाहर होती है बहन, इसकी करीबी दोस्त है, उससे बात कर लेती है। अब मैं बोलूं, मैं बहन से बात छोड़ दूं, ऐसा नहीं होता है। ये हर एक इंसान बिल्कुल, मैं अपना सुबह किसी भी चीज पे, क्योंकि जब हम डॉक्टर आमिर लियाकत, जाहिर है एक पर्सनालिटी है, अल्लाह ने इनको बहुत मकाम बहुत नाम दिया है, और कोई भी शख्स हो जिसको इतना रुतबा हासिल हुआ हो और अपनी जिंदगी में उसने वो एक्सप्लोर किया हो। मैं पिछली दफा भी जब अभी रिसेंटली आमिर भाई से मिले थे, ऑन एयर जब मिले थे, तो मैं यही बात कह रही थी कि ये किसी भी जॉनरा में बाउंड नहीं हुए। इन्होंने न्यूज भी कर ली, तो इन्होंने न्यूज से मुराद की सीरियस प्रोग्रामिंग, करंट अफेयर्स वो भी कर लिया, तो फिल्म भी कर ली, तो हाँ खबरें पढ़ी स्टार्ट में, दीन के प्रोग्राम भी कर लिए, तो उसके साथ फिल्म भी कर ली, तो उसके साथ बाकी मतलब बहुत कुछ किया इन्होंने। तो ऐसी शख्सियत का को यूजुअली लोग समझते हैं कि उसको वैसे हैंडल करना बड़ा मुश्किल होता होगा, क्योंकि वो शख्स कुछ का कुछ बनता चला जाता है ना, जैसे जैसे आप कामयाब होते जाते हैं, जैसे जैसे आप नॉलेजेबल होते जाते हैं, तो शायद ये फील होता है कि इनको हैंडल करना, इनके साथ जिंदगी गुजारना अच्छा कदरे मुश्किल होता हो। इसमें एक बात है, अगर कोई भी औरत ये बात सोच लेना कि हर आदमी रिफॉर्म हो रहा है, हर आदमी चेंज हो रहा है, कोई भी चीज, जो चीज कांस्टेंट है वो डेड है, चेंज का नाम ही जिंदगी है, तो फिर आपको एक्सेप्ट करने में चीजें आसान नहीं होंगी। ठीक है, इंसान बेहतरी की तरफ ही जा रहा है ना, ये तो नहीं हो रहा कि वो बुरा हो रहा है। अगर वो चीज उसकी कोई बढ़ रही है टैलेंट, कि वो पहले न्यूज करता था, उसके बाद वो कोई और अच्छे प्रोग्राम्स की तरफ आ गया, एंटरटेनमेंट से कुछ और, तो ये उसकी चीजों में इजाफा हो रहा है, और यही जिंदगी का नाम है। अगर नहीं, ये तो प्रोफेशनल हो गया, लेकिन पर्सनल कोई कभी इसकी वजह से, इस प्रोफेशनल चेंज की वजह से डिफरेंस नहीं आया, क्योंकि मैंने हमेशा उस चीज को एक्सेप्ट कर लिया। मतलब ये कि
हमारा इनफैक्ट इनकी भी तरफ से ये होता है कि अगर मैं कोई नया शौक आया है तो हम एक दूसरे के साथ डिस्कस करते हैं, हाँ ये चीज आपके लिए अच्छी है ये नहीं, हम उसको डिस्कस करके आगे बढ़ा देते हैं। एक्सेप्ट करने की बात नहीं है सर, मैं एक्सेप्ट आप वो चीज करते हैं कि जो बादल नाख्वास्ता आपको कबूल करना पड़ता है। हाँ ये एक्सेप्टेंस इसको कहते हैं, और एक चीज होती है आप खुशी में शरीक हो। हाँ मेरा मतलब शरीक होना हो जी। मुझे पता है कि जो इन्होंने शुरू में बताया कि अभी तो मेरी उम्र ही क्या है, मुझे ये पता है नहीं, देखिए मैं बड़े आपके अहम बात बताऊं जी, और ये बड़े सबके सुनने के लिए बात है कि जो मैंने काम किया ना वो मैंने नहीं किया, मेरे रसूल ने किया था। नबी करीम गुड़ियों से भी खेल लेते थे, रेस भी लगाते थे, उन जैसे भी हो जाते थे, उनको जो पसंद था वो करते, यहाँ तक कि एक हफ्शियों का तमाशा हो रहा था तो आपने गोद में लेके तमाशा भी दिखाया। तो मैं तूबा के साथ यही बर्ताव करने की कोशिश करता हूँ कि जो इनको पसंद है मैं वैसा हो जाऊँ और 100% और उस तरह से हो जाऊँ ताकि उनको ये महसूस ना हो कि कोई उम्र में हमारे दरमियान, अव्वल तो हमारी शक्लों में से तो नहीं आता, पर तो मुझे तो ये सच बताना भी मुसीबत है, सुन लो, ये सच बताना भी मुसीबत है इस कौम को कि मैं अगर ना बताता तुम्हें कि मैं 1971 ही पैदाइश हूँ, ये ना, ये तो मैंने बताया है तो तुम जान गए, और ये ना बताती ये तो हमारा सच हमारा दुश्मन बन गया क्या? नहीं, जब आप किसी के साथ होते हैं वक्त गुजारते हैं तो आपको उसके लिए वैसा ढलना पड़ता है, उसमें फिर आपकी, अब इनके लिए मैं वैसे ही होता हूँ, इनको अगर कोई चीज गेम पसंद है तो गेम होगा, मैंने कभी मैं आपको एक्सबॉक्स दिलाऊंगा, अभी मैं भी खेलूंगा आपके साथ एक्सबॉक्स, हम दोनों खेलेंगे ईद के बाद, अब यही प्लान है कि हम दोनों एक्सबॉक्स खरीदने वाले हैं और हम इस तरह करें ना, अगर आपने किया अच्छा उसके साथ वैसे, अगर आप इंटेलेक्चुअल बन जाएंगे उसके साथ तो उसकी जिंदगी खराब हो जाएगी। अच्छा बाकी जो लोग हैं वो सोच रहे हैं हमारी बारी कब आएगी, एक हमने गाना भी सुनना है और कुछ आपके बारे में पूछना भी है, आज ऑन एयर पता चलेगा हमें, दोनों के बारे में बताएंगे एक के बारे में बताएंगे जो बोले आप, दोनों ये आपके हो गए, अब जो आप पूछे अच्छा सुबह ने कहा दोनों के बारे में बताएं, दोनों के बारे में सुबह आपको सवाल करें ताकि जब तक वो उसकी स्टडी करें हम गाना सुनेंगे, कोई सवाल करें अच्छा अली मोहम्मद साहब पूछो कुछ भी। हाँ तो अली मोहम्मद साहब आप वैसे तो आप बताएं आगे की चीजें आप बताएं, आप देख रहे होंगे, मैं आप सवाल कर सकती है ना, वो सवाल कोई कर लेना आप, कोई स्पेसिफिक कर देना उनको ताकि उसके बारे में आपको बता दें, तूबा की प्रोफेशनल ग्रोथ बता दें, क्या क्या ख्याल है, कुछ भी बता दें वो। हाँ चलें, आपको लग रही है आवाज के बारे में, आपको देख रहे पीछे लाल चादर, ये सब हॉगवर्ट स्कूल की नहीं लग रही है, हॉगवर्ट हैरी पॉटर के साथ ही आएंगे, पूछो भाई जो कोई भी पूछना है। नहीं हैरी पॉटर में बहुत दूसरे थे, ये तारीफ हो रही है कि बुराई, तारीफ में हो रहा है, तारीफ में, ये चादर तो सुलेमानी है ऊपर से, ये सुलेमानी चादर है। तो बताएं आप प्रोफेशनल हवाले से भी बताएं और पर्सनल हवाले से भी जरूर बताएं, दोनों का ना नेक्स्ट कमिंग ईयर के बारे में जी, जी नेक्स्ट कमिंग ईयर के बारे में। सो अच्छा खैर इनकी गुफ्तगु सुन के कैसा लग रहा है आपको भीषण? मुझे लग रहा है कि मुझे शादी करने नहीं कर लो यार, शादी इंशाल्लाह कर लो, जल्दी से शादी कर लो। अच्छा आप बताएं अपना एक्सपीरियंस शेयर करें, लाइक हाउ इट फील्स, लाइक शादी पहली है दूसरी, वो मेरे लिए पहली है मेरे लिए। देखें आप दोनों शादियां, मैं किसी शादी को बुरा नहीं कह सकता क्योंकि मैं ये रिवायत ही नहीं ला सकता, मैं कहूँ मेरी पहली बीवी बुरी थी, कोई ऐसी बात ना बुरी है और ना मेरी कोई दूसरी भी, दोनों मेरे लिए, मैं अगर मैं इसी में तफरीक कर दूंगा तो फिर मैं आगे बढ़ ही नहीं सकता किसी भी तरह से। तो शादी से होती है कि इंसान एक साथ आपका होता है, एक आपकी दोस्ती वाली शादी करें आप, जहाँ पर आप एक दूसरे से अपने दिल की बात कह सकें, आपको किसी और से कहने की जरूरत महसूस ना हो, आपका शौहर या आपकी बीवी आपका अपना दोस्त हो, आप उसे कह सकें, और थोड़ा सा ना लेवल से नीचे कभी कभी उतरना पड़ता है, आप होंगे भाई आमिर लियाकत होंगे और आप होंगे भाई कोई बहुत बड़ी चीज होंगे, आप घर में एक शौहर है और आप उसी तरह से बढ़ता हूँ। बिल्कुल ये बड़ी अच्छी बात है भाई, सुबह के क्योंकि हम इतना ये जो बात कर रहे हैं तो कभी भी घर के अंदर ये फील नहीं होता है कि आमिर लियाकत बन के हैं, बिल्कुल, लेकिन दोस्त पहले हमारी दोस्ती वाला रिश्ता है, हम बताएगी आपको हर तरह, बहुत हर तरह का सूप बनाए बुलाए, चिकन कॉर्न सूप बहुत अच्छा आता है, हॉट एंड सॉर सूप और एक ये चीज बता, और बिरयानी आपको बहुत अच्छी आती है, बिरयानी तो मुझे हर किस्म की, बॉम्बे सिंधी एंड बॉम्बे बिरयानी, सिंधी बिरयानी, मुगलई देगी बिरयानी, जेगी बिरयानी, उसके अलावा जो है वो सिंधी बिरयानी टाटरी वाली, आपको फूड बिजनेस शुरू करना चाहिए वैसे, ये रह गया हालात इस किस्म के आ गए। सो विद दैट जी, इतना हमारे पास सुपर कपल मौजूद है, जीशान से हमने सॉन्ग सुनना है लेकिन उसके पहले हमारे पास ब्रेक आ गया। अंकल किंग, अंकल किंग कहाँ चले गए आप? अंकल किंग तो सो गए मुझे लग रहा है।
खैर अंकल किंग शायद नाराज हो गए, कहीं चले गए, अंकल किंग से भी बात करेंगे और गाना भी सुनेंगे आफ्टर द ब्रेक। ईद मुबारक। मुसलमान एक उम्मत, एक कौम, एक जान, एक मिल्लत, एक कुरान। तमाम मुसलमानों को ईद सईद के पुरमसर पल और घड़ियां मुबारक। पीटीवी न्यूज खुशी की हर साथ में आपके साथ साथ। हमारे साथ मिस्टर एंड मिसेस आमिर लियाकत मौजूद हैं, तूबा मौजूद हैं। तूबा का नाम भी वैसे जो है ना लोगों की जबान पे बड़ी जल्दी आगे याद करवा दिया है। हाँ, याद हो गया, शक्ल भी रजिस्टर करवा दी है और नाम भी याद हो गया है। मतलब ऐसा नहीं लगता कि पहली दफा आप सुने तो पूछना पड़े कि नाम क्या है। तूबा याद हो गया, जिसे जन्नत में जाने का शौक है उसे तूबा याद रहेगा। तूबा जन्नत के दरख्त का नाम है। वाह, क्या बात है। हर बंदा जानता है सोशल मीडिया एंड एवरीवेयर लाइक। अंकल वापसी मुबारक हो जी। अंकल भी वापस आ गए हैं, अली मोहम्मद साहब ने गाना सुनेंगे, उसके बाद अली मोहम्मद साहब आपकी तरफ आएंगे। मैंने शायरी भी बताई इनके लिए, वो आपकी अच्छा बताइए तो जी सुना देना, सुना गाना गा ले भाई जी। आफ्टर द सॉन्ग तुझे तो हुआ मैं दीवाना, देख के ऐसा लगा सा कि पुराना हुए, बेगान क्यों जाने क्यों। एक रास्ता मेरा, एक रास्ता तेरा, हम दोनों की मंजिल जुदा। हम दो अजनबी, हम दो हम सफर, हम दोनों का एक खुदा हुए, बेगान क्यों हुए अनजाने क्यों। क्या बात है, आपका मसरूफ हो गए थे आमिर भाई। मैं अशफाक उज्जैन को देख रहा हूँ। और वो है जी, वो अभी आएंगे, शायद देखिएगा आप कैसे। हाँ, अभी बात हो रही थी उनका, काफी करा हुआ था। चलें जी, अच्छा तो आपके भी काम है जी। अशफाक उज्जैन आ रहे आ रहे ओके। गाना सही अच्छा लगा, बहुत प्यारा गाना, बहुत अच्छा गाया आपने। और आपने क्या शायरी बनाई है? मैंने बहुत जबरदस्त शायरी बनाई है। लाखों दिलों की धड़कन, करोड़ों दिलों का चैन, ईद मुबारक हो तुमको आमिर लियाकत हुसैन। वाह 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 वाह, क्या बात है भाई। बहुत शुक्रिया अंकल, अंकल बहुत शुक्रिया। तूबा के लिए भी कुछ अच्छा सा हो जाए थोड़ी देर में जी। पहले अली मोहम्मद साहब से पूछते हैं जी। जी कार्ड मैंने निकाल लिया, लेकिन सबसे पहले डॉक्टर साहब के वाले से कहूंगा कि डॉक्टर साहब, अल्लाह ताला ने डॉक्टर साहब को एक हम तीर शख्सियत बनाया है, और डॉक्टर साहब की मिसाल एक पारस पत्थर की तरह से, जिससे भी छू जाए वो सोना बन जाता है। मैं खुद इसकी मिसाल हूँ, आप बेइंतहा लोग देखें, और ये वाहिद शख्स हैं जो मैंने आज बहुत सारे लोगों के साथ काम किया है, मैं नाम नहीं लूंगा। कोई भी शख्सियत जो है ना अपने साथ किसी को हाईलाइट नहीं करती, कोई ऐसी खसूसियत जो उसमें भी हो और दूसरे में भी हो तो उसमें हाईलाइट नहीं करती। लेकिन डॉक्टर साहब की एक बहुत बड़ी खसूसियत ये है कि वो दूसरों को प्लेटफॉर्म मुहैया करते हैं, आगे लेकर आते हैं। ये अलबत्ता एक थोड़ा सा इल्मी है कि वो लोग इनको
बाद में जो है धोखा दे देते हैं। ये बात ये एक चीज़ सच है। मैं इनकी बात थोड़ी सी हुई थी कि अक्सर हमारे मुआशरे में ये देखा जाता है कि बीवियों को खास करके आगे नहीं बढ़ाया जाता, लेकिन बहरहाल ये कि कार्ड की बात ये कि अभी जो मैंने कार्ड निकाले हैं पूरे एक साल के लिए, उनमें इनिशियल फर्स्ट मंथ टू मंथ तो थोड़े से हैं कि इनके साथ थोड़े से दोनों के साथ थोड़ी रिस्ट्रिक्शन लैग पुलिंग प्रॉब्लम रहेंगे इनिशियली, ये आप कह लें कि मई जून जो है ये थोड़ा सा है। इसके बाद जो मंथ है उसके बाद ये आया है चैरियट का कार्ड आया है कि ये हुक्मरानी का एक अच्छा। होती है ना जो पुराने जमाने में जो राज मतलब बादशाह महाराजा महाराजा होते थे वो एक एक पालकी में चलते थे, लोग उनको उठा के चलते थे, तो ये उसका आया है। तो ये इस तरह का कोई इनको दोनों को कोई ऐसी एजाज कोई ऐसी चीज इनको मिलेगी जिससे ये जैसे मतलब पुराने जमाने में राजा चलते थे पालकी में इस तरह से चलने का इम्कान है। फिर उसके बाद किंग ऑफ स्वॉर्ड्स आया इनका कार्ड जो कि इनका उसके बाद का ये है कि बहुत सारी मुश्किलात आएंगी आगे बढ़ने में और आगे बढ़ रहे होंगे तो एकदम से कुछ चीजें आएंगी, लेकिन उनको चूंकि किंग है किंग ऑफ स्वॉर्ड्स है तो वो स्वॉर्ड्स से उसको हटा के आगे निकल जाएंगे। फिर उनका किंग ऑफ क्वीन ऑफ वैंड आया है, क्वीन ऑफ वैंड भी बहुत अच्छा कार्ड है, ये पॉपुलरिटी फेम शोहरत इज्जत वकार पैसे की अलामत है। और ये जिसे कहते हैं ना वैंड चूंकि हवा है हवा से लिया जाता है वैंड्स को, तो वो बेसिकली बैरून मुल्क कुछ ऐसी चीजें इससे ये मैं आपको इनका क्वार्टर थर्ड क्वार्टर बता रहा हूँ। अच्छा ये मेरे जहन में आ भी रहा था, आप कंप्लीट कीजिए फिर ये सवाल। अच्छा, आपके जहन में भी आ रहा था माशाल्लाह से, ये मेरे जहन में सवाल आ रहा था जो मैं करने वाली। अच्छा जिसके बारे में पॉपुलरिटी बढ़ेगी इंटरनेशनली और दोनों का ज्वाइंट वेंचर इस हवाले से काफी कामयाब होगा इंटरनेशनली। उसके बाद जो लास्ट जो इनका क्वार्टर होगा वो किंग ऑफ कप्स आया है, वो कोई इमोशनल खुशी इनको मिलेगी ऐसी जिसमें ये जिसे कहते हैं कि दोनों की आमिर भाई सब पता है आपको, दिमाग में आपके सब चल रहा है जैसे जैसे बताते जा रहे हैं ना वैसे वैसे आमिर भाई सोच रहे हैं हाँ चलो ये काम भी हो गया। अच्छा ठीक है, फिर अगले क्वार्टर में ये था चलो ये भी निकल गया, लास्ट में ये होगा हाँ ठीक है इसका भी मुझे पता है। ये लास्ट जो है एक बहुत इनके अंदर जो है बहुत ज्यादा इमोशनल बॉन्ड डेवलप होगा और प्यार मोहब्बत और अंडरस्टैंडिंग में और इजाफा होगा और ये एक बहुत ही इनके लिए जो है ना। चले अल्लाह ताला आपकी जो ख्वाहिशात हैं उनको पूरा फरमाए और जो आप समझते हैं कि जिस तरह आप अपने रिश्ते को आगे लेकर चलना चाहते हैं, जिस तरह आप जिंदगी में आगे ग्रोथ चाहते हैं, अल्लाह ताला आपके लिए उन तमाम मराहिल को आसान फरमाए, सबके हक में बेहतर करे। जितने लोग आपसे मुंसलिक हैं, बल्कि आपसे मुंसलिक भी तो बहुत सारे लोग हैं, मैं सिर्फ इमीडिएट फैमिली की बात नहीं कर रही हूँ, बहुत से लोग हैं जो आपसे मुंसलिक हैं और बहुत सी उनकी उम्मीदें आपसे होती होंगी, तो उनका क्या है ईद पे उनसे मुलाकात वगैरह सब? नहीं नुसरत, हम ईद के दूसरे दिन हम चले जाएंगे मदीने मुनव्वरा, लेकिन ये कि पहले दिन मैं अपने हलके में लोगों से मिलूंगा जाके NA 245 जिसमें आप बैठी ये मेरा हलका है, तो इधर देखिए हमने कितनी जल्दी आपकी सड़क बनवा दी थी पीटी की, तो वहां मिलेंगे जाकर लोगों से उनके मसाइल और लोगों से मिलना, ईद की नमाज हलके में पढ़ना, उसके बाद फिर हम सेकेंड डे चलेंगे। अच्छा अभी जो बात की अली मोहम्मद साहब ने वो इंटरनेशनल किसी प्रोजेक्ट की बात की, और मैं मेरे जहन में यही आता है कि पाकिस्तान में थोड़े बहुत भी आप फेमस हो जाएं, चाहे वो आप सिंगर्स को देख लें, एक्टर्स को देख लें या किसी और फील्ड में भी देख लें, तो फौरन उनको एक इंटरनेशनल ऑफर आती है। आपको पहले भी ऑफर्स आई हैं जो आपने डिनाई की हैं या कोई ऑफर आ रही है आने आ चुकी है? थी एक पहले मैं डिनाई कर चुका हूँ, लेकिन अब जो आ रही है उनमें से दो तीन ऐसी हैं जिन्हें मैंने एक्सेप्ट कर लिया, और मैं किसी को इसलिए नहीं बता रहा कि वो पर्दे स्क्रीन पे देखेंगे मैं क्या करने आ रहा हूँ। अरे वाह वेरी वेरी नाइस, तो आपको आप दोबारा लोगों को सरप्राइज करेंगे? मेरे ख्याल शदीद करूंगा, शदीद सरप्राइज करेंगे। ओके सक्सेस शुड मेक नॉइस, बिल्कुल बिल्कुल आपने अपनी अच्छा अपनी कामयाबी से शोर करें ना, बिल्कुल क्या है। अच्छा जीशान जब आप इनको देखते हैं टीवी पे, ऑब्वियसली हम सब ने ही देखा है, तो आप क्या अपने जहन में क्या खाका बनाते हैं कि किस तरह के इंसान हैं डॉक्टर साहब? बातों नहीं लाइक ही लव टू टॉक, और ये नहीं है कि दिल में कुछ सोच रहे हैं और जुबान पे कुछ अलग लाइक नहीं, वो है अंदर बाहर सब सामने। एग्जैक्टली व्हाट आई एम सेइंग, कैंसर। और आपका जॉडी स्कॉर्पियन? स्कॉर्पियन बस मैं कैंसर हूँ, मैं चाहता हूँ किसी दो स्कॉर्पियंस बैठे हैं इस वक्त आपके सामने, माशाल्लाह दो स्कॉर्पियंस। अच्छा कैंसेरियन और स्कॉर्पियंस की बहुत बदकिस्मती, नवंबर की कौन सी तारीख? 18 ये 15 मैं 15। अरे वाह क्या बात है, अब तो आपको मेरी सालगिरह भी याद रहनी चाहिए। याद रहेगी बिल्कुल रहेगी, बिल्कुल रहेगी। हाँ तूबा के तो पहली सही याद तो रहनी चाहिए ना? नहीं बिल्कुल रहेगी। अच्छा तूबा तो फर्स्ट ईद है आप लोगों की माशाल्लाह, एंड हम बड़े खुश हैं कि आप लोग हमारे साथ ये ईद मना रहे हैं। वैसे भी इंसान के जहन में होता है, एंड ऑब्वियसली अभी तो कुछ ही दिन हुए हैं आप लोग, कुछ महीने हुए हैं आप लोगों की शादी को, सो अपार्ट फ्रॉम दिस कि आप लोग माशाल्लाह से मदीना मुनव्वरा जाएंगे, और कोई ऐसी चीज जो आपके जहन में है जो ईद के हवाले से आपने सोची हो या आप करना चाहती हूँ, अभी करना चाहती हूँ बाद में करना चाहती हूँ?
वैसे तो अभी सबसे ज्यादा एक्साइटमेंट ईद की सबसे पहली मुझे यही है कि पहली एक तो सुबह सुबह उठ के इनकी चेहरा मुझे देखने को इस दफा मिलेगा, तो मुझे बहुत खुशी है, वाकई फील हो रहा है कि ईद, वाकई फील हो रहा है कि ईद हो रहा है, ईद है। और सेकंडली है कि ईदी मैं इनसे तैयार होकर वसूल करने वाली हूँ ठीक ठाक इस दफा, ये मेरी तैयारी है सबसे ज्यादा। अच्छा ये ओके क्या बात है, बिल्कुल आपका बड़ा इंतजार था कि सही किया आप आ गए इन सारे मनाजर को, कैद तो आप नहीं कर रहे हैं। हाँ जी, सो ये जो आपने कहा कि जी बहुत मोहब्बत है इनको आपसे, ये महसूस कैसे हुआ आपको, कैसे होता है आपको महसूस? तकलीफ में। अच्छा, आप जब मैं तकलीफ में हूँ या किसी दर्द में हूँ तो आप अपनी ख्वाहिशात भी छोड़ दें, आप अपने अपनी जैसे आपकी अपनी ख्वाहिश है बाजार जाना है, कुछ है जो कुछ होती है इंसान की ख्वाहिश जी, और आप कपड़े बदलना है, तैयार होना है, अम्मी के यहाँ जाना है, अम्मी को भूल जाएं आप, सब कुछ भूल जाएं, और आपका सिर्फ मेरी तरफ ध्यान लगा रहे कि मैं अपने आप को किसी तरह कंपोज कर लूं, या पता चल रहा है आपको मेरे साथ ज्यादती हो रही है और ज्यादती को आप महसूस कर रही है गलत हो रहा है, तो इससे बढ़कर और साथ क्या होगा कि आप दुख में, देखिए सुख में तो सभी साथ होते हैं, सुख में तो चाचा पापड़ वाले भी सगे चाचा बन जाते हैं, लेकिन असल बात होती है दुख में आपके साथ कौन था। जब मुझे पता चला था कि हारिस का एक्सीडेंट हुआ है तो मुझे से कोई गर्ज नहीं थी कि आप उस दिन शो में आए या ना आए, क्योंकि वो मेरे लिए अहमियत नहीं रखता था, मेरे लिए अहमियत ये रखता था कि हारिस सही हो जाए, क्योंकि जाहिर है कि आप शौहर का साया होता है जी, बड़ी बात होती है शौहर का साथ होना। और फिर मैंने से आपको फौरन मैंने आपको वॉइस नोट किया था, मैंने कहा परेशान ना, मैंने कहा बिल्कुल परेशान ना, फिर मैंने उसी वक्त शबे वश हमारा प्रोग्राम था, मैंने नाम लेकर दुआ कराई थी, मैंने उसे हारिस साहब उनके शौहर का एक्सीडेंट हुआ अल्लाह ताला उनको। अब ये होता है कि दुख में अब आपको ये याद रहेगा कि आमिर भाई ने मेरा उस वक्त मुझे फोन किया, बिल्कुल बिल्कुल, और वो आपकी वॉइस बाकी मेरे पास जो है एक असासे की तरह है, और वो तमाम लोग जिन्होंने हमारे लिए बहुत दुआएं की, हमारे लिए आए या हमें फोन किए, टेक्स्ट किए, वाकई आपकी बात ये सही है कि वो एक एक बंदा याद रहता है, वो याद रहता है। आमिर भाई आपकी बातें सुन के ऐसा लगता है कि जिंदगी में आपके बहुत कट्टर किस्म के डाउन्स भी आए हैं आपके अपने अंदर, शायद लोगों को नहीं पता। नहीं, मेरे अंदर भी आए हैं और मैं बहुत सताया गया हूँ, मैं बहुत परेशान किया गया हूँ, मैं बहुत सताया गया हूँ, और मैं अल्लाह ताला से ये दुआ करता हूँ हमेशा कि अल्लाह ताला जितना मैं सताया गया हूँ तो उतना बदला नहीं लेना किसी से, इसलिए कि मुझे नाहक सताया गया, मुझे बेइंतहा इतना कि मैं कुछ चीज़ें नुसरत कह नहीं सकता, मैं बताऊंगा तो वो गलत हो जाएगा मेरा कहना, तो जो इस वक्त चल रहा है चलने दीजिए, मैं कह भी नहीं सकता, मैं बता भी नहीं सकता क्योंकि मुझे और रिश्तों का भी पास है। चलिए, अब आपको लगता है कि टर्निंग पॉइंट आ गया आपकी जिंदगी में, अब आप उस दुख से निकल गए या निकल पा रहे हैं? नहीं, दुख से तो मैं नहीं निकला। जो जो देखिए, एक काम आपने किया ही नहीं और आपको उसका मुर्द इल्जाम ठहराया जा रहा है, उस दुख से तो आप निकल नहीं सकते। लेकिन ये कि एक चीज मुझ में आ गई है जो आप नोट कर चुकी हैं, जो आप मैं मॉर्निंग शो में जिस दिन आया था उस दिन मैं उसमें खामोश था, मुझे बार बार कह रही थी हमें बता दे, मैंने मैं बात भी कर रही थी, मैंने हमें बता दे आपसे कह रहा था, नहीं बता रहा मैं, छोड़ दें इस चीज, मैं उससे डरता हूँ क्योंकि मेरे मुंह से अगर वो चीज निकल गई तो वो हो जाती है, तो मैं उससे डरता हूँ, घबराता हूँ कि मैं वो ना कह पाऊँ। दो तीन चीजें ऐसी हुई हैं कि मैंने कायर हो गई, तो मैं चाहता हूँ कि ना। अच्छा, ओके। वैसे इनके इनकी इनकी जबान में बहुत तासीर है। वाह भाई, आप इस चीज से अंदाजा लगाए ना कि जब लोग जब ये टीवी पे भी बोल रहे होते हैं, नहीं किसी को दुआ दें, टीवी पे बोल रहे होते हैं, तो वो तासीर ऐसी होती है कि चैनल घुमाने वाला वहीं रुक जाता है दो मिनट के लिए, कि पसंद करे या ना करे देखते जरूर है। ये तासीर आपके ऊपर भी काम आई है? हाँ बिल्कुल, देख के ये तो खुद एक तासीर है, ये तो खुद अपने कसर रखो। आप बीइंग वाइफ ज्यादा हमें बता सकती हैं कि जी ये एक चीज है जिसने मुझे एक तरह से स्पेल बाउंड कर दिया। जो मैं इनसे भी हमेशा कहती हूँ, हालांकि बताने वाली बात नहीं है, ये शायद लोगों को ये कुछ ऐसे पहलू होते हैं जिंदगी के जो नहीं मालूम होते, ये इतने जेनरस आदमी हैं, इतने ज्यादा जेनरस आदमी हैं कि आप और हम सोच भी नहीं लगा सकते, हमें पता भी नहीं होता, और हम किसी आदमी को किसी मतलब अपने दिमाग में क्या जज कर रहे होते हैं और उसका पीछे क्या उसका चल रहा होता है और उसके लिए कौन लोग हाथ उठा के दुआ मांग रहे होते हैं आपको पता ही नहीं होता। इनकी वजह से बस मैं पर्दा रखना चाहती हूँ, लेकिन इन्होंने बहुत ही दिल से करते हैं बहुत ज्यादा, और मैंने इनका दिल देख कर इस रिश्ते का फैसला किया कि ये मुझे करना है, ये बहुत देने वाला आदमी है और इनकी मुझे इंटेलेक्ट, इनकी मुझे सोच से बहुत प्यार है। कुछ सवाल मैंने किए थे, टाइम भी हमारे पास कम है, हमें ब्रेक पे जाना है। नहीं नहीं, उसके बाद है, लेकिन कुछ सवाल मैंने ऊपर वाले आदमी ने कर दिया। हाँ, आप चले आराम से, कुछ
सवालात जब मैंने किसी और से किए तो मुझे जवाब में मजा नहीं आया, आपसे करना चाहती हूँ जल्दी जल्दी। खौफ किससे आता है? अपने आप से। करीबी रिश्ता? जात। दुश्मन क्या है? घमंड। आजादी का मतलब? कैद। नाकामी? कामयाबी। इनामी रकम हाथ लग जाए तो क्या करेंगे? बांट देंगे। बांट देंगे। जहर का क्या करना चाहते हैं? पीना चाहते हैं। मैं आपको पीने नहीं दूंगी। पहली मोहब्बत? पहली मोहब्बत रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हम सफर? साथ है। जिंदगी में किसी बात पर मलाल? एक बात। धोखेबाज? दुनिया। हाँ ये दिस इज अ डिफरेंस, यू नो यू एंजॉय इट। सो एक ब्रेक आ गया, ब्रेक के बाद हम वापस आते हैं। ये तमाम अमेजिंग लोग हमारे साथ मौजूद हैं। अंकल किंग आप नजर लगा रहे हैं डॉक्टर आमिर लियाकत को? नहीं मैं नजर नहीं लगा रहा, माशाल्लाह देखें मेरी उम्र बड़ी बड़े ज्यादा होगी लेकिन इनका दिल मुझसे बहुत बड़ा है और मैंने देखे इनके बहुत सारे प्रोग्राम जिसमें इन्होंने जब वापस आएंगे ब्रेक से तो मैं इनके लिए भी शेर सुनाऊंगा और ये तूबा बैठी है माशाल्लाह, तूबा आमिर लियाकत इनके लिए भी बड़ा जबरदस्त शेर है। बिल्कुल सही है जी। सो ईद मुबारक आप सबको। हम वापस आ रहे हैं, हमारे मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं आफ्टर द ब्रेक। डॉक्टर आमिर लियाकत एंड तूबा आमिर मौजूद हैं, अली मोहम्मद साहब मौजूद हैं, अंकल किंग हैं, जीशान है, जीशान का गाना भी हमने सुनना है अभी। सो उससे पहले हमने क्या करना था, अंकल किंग ने कुछ कहना था जी। मैं काम करता हूँ कि सबसे पहले जो है ना वो तूबा के लिए एक चेयर सुना देता हूँ अगर आपकी इजाजत हो तो। हाँ मेरी तो इजाजत होगी, डॉक्टर साहब से ले लें इजाजत। तूबा तो पूरी एक नज़्म आप पढ़ के सुना दे। कभी तुमने कुछ हूरों सी आती है, अरे वाह, कभी तुमने कुछ हूरों सी आती है, तुम्हारी गुफ्तगू सारे चमन को महकाती है। वाह बहुत आजी है, बहुत खुलूस है और बहुत है आप में सदाकत, बहुत बहुत ईद मुबारक हो तूबा आमिर लियाकत। वाह वाह वाह, अरे वाह वाह, क्या बात है तूबा, जबरदस्त। बस इनको भी मुझे लग रहा है अली मोहम्मद साहब ये भी जुड़ने वाले हैं और ऊपर तक पहुंचने वाले हैं। अंकल किंग जी, अंकल किंग जी, तो आप आपको पता है कि आप जिस अंदाज में अशार पढ़ रहे हैं जी वो आपको बड़े बामे उरूज पर लेकर जाएंगे। सर आपकी नजर साली जिसके ऊपर हो जाए वो वैसे ही उरूज पर चला जाता है। इंशाल्लाह आपको लेकर चलेंगे, लेकर चलेंगे आप। और आमिर ये जो बैठे हैं आमिर लियाकत हुसैन, इनका दिल वाकई बहुत बड़ा है क्योंकि मैंने इनके प्रोग्राम देखे बहुत सारे, उसमें जो यानी बे औलाद लोग होते हैं उनको जो इन्होंने दिए हैं बच्चे उसके हवाले से भी और जो टिकट देते उम्रे के उसके हवाले से। यकीन करें अंकल किंग की जबानी मैंने इतने नफीस कलिमात और इतनी जो बड़ाई है ना वो किसी और की नहीं सुनी आज तक है? जो आपकी कर रहे हैं ना ये दरअसल वो शायरी मुझे लग रहा है अली मोहम्मद साहब की बात जो है ना वो इनके दिल में जाके लगी है। अम्मी से पूछा जब आप पैदा हुई थी तो रोते हुए पैदा नहीं हुई थी आप? ये आपको मेरी हंसी से लग रहा है? नहीं आपका माशाल्लाह चेहरा इतना हंसता मुस्कुराता है, आप पैदा भी हुई होंगे ना तो लोग हंस रहे होंगे देख के बच्चे पैदा हुए। हाँ तो असल मुस्कुराता हुआ चेहरा माशाल्लाह, एक आपका और एक जनरल मुशर्रफ का चेहरा दोनों का एक जैसा हंसते रहते हैं। कोई रिश्तेदारी तो नहीं है? हो सकता है जनरल मुशर्रफ को गुस्सा भी आ जाए तो ऐसे ही आ रहा होता है। नहीं मुझे ऐसा नहीं आता लेकिन आपको आता होगा, आप बहुत देर तक नहीं कर सकती, चेहरा मुस्कुराता चेहरा आपका। अच्छा मैं कहाँ से आ गई वैसे आमिर भाई, बीच में बात तो अंकल किंग की हो रही थी, बात तो आ जाती है कहीं ना कहीं। हाँ मेरी टीम कह रही है हमें पता है कितना मुस्कुराता हुआ चेहरा है और कितने अच्छे टीम को मिजाज है। टीम को तो पता होना चाहिए ना, हाँ। कहीं कहीं थोड़ा थोड़ा उनको तो पता लग जाता है। हाँ पता चल देखे लग जाता है ना पता, बस यही है। तो गाना हम सुन लेते हैं जी जीशान। ओ पढ़ पढ़ इल्म ते फाजल हो ते कदे अपने आप नू पढ़े आना, हो भज भज बनने मंदिर मसीती ते कदे मन अपने विच बड़े आना, हो लड़ना रोज शैतान दे नाल ते कदे नफ्स अपने नाल लड़े आना, हो बुले शाह आसमानी उड़दिया फड़ो नहीं ते जेड़ा घर बैठा
ਨੂੰ ਪੜਿਆ ਨਾ ਬਸ ਕਰੀ ਓ ਯਾਰ ਇਲਮ ਬਸ ਕਰੀ ਹੋ ਯਾਰ ਬਸ ਕਰੀ ਹੋ ਯਾਰ ਇਲਮ ਬਸ ਕਰੀ ਹੋ ਯਾਰ ਇੱਕੋ ਅਲਫ ਤੇਰੇ ਦਰਕਾਰ ਅਲਫ ਤੇਰੇ ਦਰਕਾਰ ਹੱਕ ਬਸ ਕਰੀ ਓ ਯਾਰ ਇਲਮ ਬਸ ਕਰੀ ਹੋ ਯਾਰ ਅੱਲਾ ਸਾਇਆ ਅੱਲਾ ਓ ਅੱਲਾ बस इस तरह के म्यूजिक में वाकई आपका लुत्फ ही कुछ और जी, जी। और कहीं और ले जाता है कहीं और ले जाता है सुनते हैं आप म्यूजिक मैं, म्यूजिक मैं तो म्यूजिकल हंडिया बनाता हूँ सुनने के बाद सूफी हांडी सूफी हांडी नहीं सूफी तो नहीं होती हांडी लेकिन म्यूजिकल हांडी होती म्यूजिकल सूफी का तो तेल डल जाए तो सूफी हांडी होती है वाह वाह अच्छा अब क्या आगे क्या करना है भाई आगे कोई ऐसी वो एक एडवेंचर या एक सरप्राइज जो आप देने वाले हैं जो ऑन स्क्रीन लोग देखेंगे वो तो है मगर पर्सनली कुछ जिंदगी में करना है कुछ खास कोई प्लान किया हो ऑब्वियसली शादी हुई है शादी के बाद की भी प्लानिंग्स होती हैं इंसान की तो शादी के बाद की प्लानिंग यही है कि देखिये अभी तो फिल्में कर दी हैं दो तीन फिल्में हैं वो रह गई और प्लानिंग ये है कि हम लोग अपनी ज़ाती जिंदगी को थोड़ा इसको और वसत देना चाहते हैं तो जिंदगी को वसत देंगे और आगे उसको लेकर चलेंगे और तूबा को भी बहुत शौक है कुछ चीजों का तो मैं चाहता हूँ कि वो अपने शौक को पूरा करें और वो उसमें बहुत आगे बढ़ना चाहती है उसमें आगे आए तो मैं उसकी मैं इनकी जहाँ मदद कर सकता हूँ मैं मदद करूँ जैसे कि तूबा जैसे कि एक तो जैसे मुझे ब्यूटी रिलेटेड और इन सब चीजों का बहुत शौक है तो हम कुछ ना कुछ प्लान इसके ऊपर करते रहते हैं कि हाँ आप इसको इस तरह लेकर आगे चल रहे हैं और बाकी जैसे मुझे लिखने का शौक है तो ये मुझे बहुत अप्रिशिएट करते हैं और अगर मैं कभी कुछ लिखती हूँ तो जरूर उसको पढ़ते हैं और अपना फीडबैक देते हैं क्योंकि ये खुद भी एक राइटर है तो इनसे ज्यादा और अच्छी गाइडेंस नहीं बहुत अच्छा लिखते हैं तो मेरी ख्वाहिश है ये लिखें आगे इसको और लेकर तो ये है बस और क्या जिंदगी बाकी देखिए जिंदगी के तो किसी पल का भरोसा नहीं है कब क्या हो जाए एम्बिशियस में हूं नहीं अब जगह किसी की छीनता नहीं हूँ मैं अब तो नहीं है या कभी भी नहीं एम्बिशियस में कभी नहीं था कभी नहीं थे लेकिन मैं तो खुद अल्लाह ताला ने मुझे पहुंचाया यहाँ मेरी कोई ख्वाहिश थोड़ी थी कि मैं बड़ा होकर एंकर ही बनूंगा नहीं लेकिन बड़ा होकर जिस तरह आप काम करते हैं जितने घंटे आप ट्रांसमिशन करता हूँ दिस इज नॉट ह्यूमनली बट पॉसिबल बट वफा करता हूँ जो करता हूँ उसको वफा करता हूँ आपको मजा आता है लोग इतने इतने घंटे जो आप करते हैं ट्रांसमिशन मतलब दोपहर से रात तक फिर एक घंटे के ब्रेक के बाद डेढ़ घंटे कभी नहीं करता फिर रात में फिर शहरी में ये आप कैसे मतलब कभी नहीं करता मुझे मजबूरन करनी पड़ी उसकी वजह ये कि मैं जो मालूमात लोगों को देता हुआ देख रहा हूँ मेरा खून खोल रहा है उन्हें अनहो और अनहा कहना नहीं आ रहा उन्हें ये नहीं पता कि 20 रमजान को क्या होता है 21 रमजान को क्या होता है उनको ये नहीं पता कि कूफे में शहादत हुई थी हजरत अली के मदीने में हुई थी जो बैठे हुए तो मुझे तकलीफ हो रही थी मैंने कहा मैं नहीं इनको करने दूंगा जब तक मैं मौजूद थी तो गलत मालूमात फराहम कर रहे हैं ये तो सब कुछ गलत बता रहे हैं इसलिए मैं क्योंकि बस क्यू कार्ड लिखे होते हैं जो लिख के जिसने दे दिया तना तक बोल दिया क्योंकि आपको खुद नॉलेज ही नहीं है ना आप इस शोबे से ही नहीं है आप तो एक दूसरे के साथ अदाकारी करते थे आपको पता नहीं क्या है ये जिसने आपको लिखकर दे दिया तो कमाल तो लिखने वाले का सारा वो लिखने वाला कौन है वो लिखकर गलत तारीफ दे रहा है तो मैं गलत तारीफ तो नहीं जाने देना चाहता तो मैं इसलिए डटा हुआ हूँ कि मैं आखिरी वक्त तक करता रहूंगा मैं करूंगा ताकि ये चीज लोगों तक सही पहुंच जाए सही या गलत सही क्या है सही तारीफ क्या है वो जाना बहुत जरूरी है वरना सब गलत जा आमिर भाई इतना आप माशाल्लाह मैं तो कहूंगी इनसाइक्लोपीडिया है चलती फिरती इतनी नॉलेज आपके पास है जाहिर है वक्त के साथ आई मुताला करते हैं मुताला करने का कब से शौक था कैसे ये सारा कुछ आपने हासिल किया बिल्कुल करीबन आप समझ लें कि 7-8 साल की उम्र से मेरे नाना सरदार अली सावरी साहब जिनके नाम की सड़क है जी और जो सर सैयद यूनिवर्सिटी यहाँ पर है जी
قائد اعظم کو قائد اعظم کا خطاب انہوں نے دیا اور انہوں نے مجھے 8-9 سال کی عمر میں تاریخ اسلام پڑھا دی تھی. اچھا یاد کراتے تھے مجھے جیسے بچوں کو کہانیاں سناتے ہیں گلستان بوستان تاریخ اسلام, تو مجھے انہوں نے سکھا دی تھی. پھر میرے اندر مطالعے کا شوق بڑھتا گیا. آج میری لائبریری میں آئے کچھ میں تو بیسٹ ڈبیٹر آف ایشیا رہا ہوں, بیسٹ ڈبیٹر آف ایشیا رہا ہوں, بیسٹ ڈبیٹر آف پاکستان 8 مرتبہ رہا ہوں, 11 گولڈ میڈل میں نے جیتے ہیں, بیسٹ ڈبیٹر آف سندھ میں 3 مرتبہ رہا ہوں, بیسٹ ڈبیٹر آف کراچی 17 مرتبہ رہا ہوں. تو یہ تو خیر ہے اپنی جگہ, لیکن میں اپنے نانا سے میں نے اتنا کچھ سیکھا کہ اس کے بعد میں نے مطالعے کا شوق پیدا کیا. آج میں میری آپ لائبریری آئیے کبھی دیکھیں تو آپ کو کوئی 4,500 کتابیں ہیں جو کہ صرف رکھی ہوئی نہیں ہے بلکہ پڑھا جاتا ہے. اب بعض لوگ تو رکھنے کے لیے رکھتے ہیں نا, ہم یا ہماری لائبریری ہے ہم پڑھتے ہیں. علی محمد صاحب آ چکے ہیں وہاں, دیکھیے علی محمد صاحب نے آپ کا بنایا ہوا کھانا بھی کھایا ہے, گھر بھی آپ کے تشریف لائے ہیں. علی محمد صاحب ذرا بتائیں ان کا پرسنل فیس بتائیں نا. جی بالکل, ٹی وی پہ تو لوگ دیکھتے رہتے ہیں, آپ جب گھر جاتے ہیں آپ ڈاکٹر عامر لیاقت کو کیسا دیکھتے ہیں؟ بہت ہی سافٹ ہارٹیڈ آدمی ہے اور لوگ ان کی سافٹ ہارٹیڈنس سے فائدہ بھی بہت اٹھاتے ہیں اور بار بار یہ اس چیز کو نوٹ بھی کرتے ہیں. لیکن وہ ان کی جو مہمان نواز بہت ہیں اور رحم دل ہیں. وہ جو توبہ نے بات کی کہ بہت زیادہ جو ہے نا یہ چیریٹیبل ہیں, جو لوگ پہچان جاتے ہیں پھر ان کے پاس پہنچتے ہیں. غصہ کر لیں اگر کبھی تو کیسا کرتے ہیں؟ دیکھیں وقتی طور پہ ان کو اتنا پریشرائز کیا جائے بہت, پھر جا کے یہ غصے میں آتے ہیں. عام طور پہ ان کے بہت زیادہ فارگیٹ فلنس ہے, بہت زیادہ. آپ کا کبھی ہوا اتفاق؟ بہت زیادہ, بہت زیادہ ایکسپیرینس ہوا مجھے کہ میں نے ایسے بڑے بڑے مسٹیک. اچھا کس بات پہ, کوئی یاد آئی جاتا ہے؟ لیکن یہ جانتے ہیں میری عادت مزاج جانتے ہیں, ان کو پتا ہے کہ میں سمندر کے جھاگ کی طرح بیٹھ جاؤں گا, یہ اسی طرح مجھے ہینڈل کرتے ہیں. اور اپنی بات پر اگر یہ صحیح ہے تو اڑ جائیں گے. ان کو پتا ہے کہ یہ وہ لوگ, یہ وہ دوست نہیں ہے کہ جو آپ سے کہیں نہیں نہیں آپ تو بس بہت بہتر اچھے انسان ہیں, آپ سے اچھا کوئی ہے ہی نہیں. کہیں گے نہیں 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 ڈاکٹر صاحب, یہ میں نہیں مانتا, آپ کی بات نہیں مان سکتا. بحث ہوتی ہے ہماری بہت ٹھیک ٹھاک. ہاں ہاں بہت خطرناک قسم کی بحث ہوتی ہے کہ سمجھ لیں آپ کہ بس پتھراؤ شروع ہونا چاہیے. لیکن ماشاء اللہ اس کے باوجود بھی بانڈ برقرار ہے. ہاں نہیں بانڈ آنےسٹ. اور ڈاکٹر صاحب کی سب سے بڑی جو بات مجھے لگتی ہے کہ جو کہ ایک ولیوں کی اور نبیوں کی پہچان ہوتی ہے کہ اپنے دشمنوں کو, ولیوں کی نبیوں کی تو پہچان نہیں ہو سکتی. ہاں کھلے دل سے معاف کر, نبیوں کی پہچان ہے کہ اپنے کٹر دشمنوں کو معاف کرنا. نبی پھر ولی آپ صالحین کہہ لیں, تو وہ دشمن جو ہوتے ہیں نا جن کٹر دشمن, ان کو میں تو کم سے کم معاف نہیں کر سکتا, ان کو بالکل سچے دل سے معاف کر دینا. یہ بہت بڑی صلاحیت ہے جو کہ آج ختم ہو گئی, نہیں پائے لوگ سب گھبرائے ہوئے. اب میں نے معاف کرنا چھوڑ دیا. چلے کوئی دکھی بات نہیں کرنی ہے. اب بتائیں آپ ان کے بارے میں کوئی ایسی چیز, اتنا اونیئر ہنستے مسکراتے رہتے ہیں, کافی شغل لگاتے ہیں, یہ پیچھے بھی اسی طرح ہی ماشاء اللہ مسکراتے ہی رہتے ہیں. اور گھر میں تو ماشاء اللہ ہم دونوں تو ایک دن رمضان میں ایسا ہوا کہ وہ گزرا کی پریس کانفرنس لمبی ہو گئی تو ہمیں 50-60 منٹ ہو گئے, تو پھر ہم نے سارے وہ اے خدا میرے ابو سلامت رہے, ہم نے نیو یونٹ لائی ہے. اب ہم بھی تو ہم نے سارے پی ٹی وی کے پرانے اشتہار جانے شروع کر دیے, کیا کریں, ٹائم بھی نہیں ختم ہو رہا تھا کسی طرح. تو ہم نے کہا سب لوگ بیٹھے ہوئے مہمان آئے ہوئے اور وہ گزرا کی پریس کانفرنس ختم نہیں ہو رہی تھی, تو ہم نے کہا چلو لوگوں کے ساتھ مل کے پرانے پی ٹی وی کے اشتہار گئے. یہ تو آفس میں ہوتا ہے نا, گھر میں کیا ہوتا ہے؟ تو گھر میں ہوتا ہے کہ ہم کوئی اگر کوئی ہم جیسے فلم دیکھ رہے ہیں تو اس کے اوپر ایسی زبردست قسم کی ہوتے ہیں, او مائی گاڈ, آپ سوچ نہیں سکتے, مطلب آپ سوچ نہیں سکتے. میں کہہ رہا میں سیریس فلم میں بھی ہم کامیڈی نکال دیتے ہیں. ہاں ہم سیریس فلم میں بھی کامیڈی بنا لیتے ہیں. لیکن یہ اچھا, توبہ کو غصہ آتا ہے؟ توبہ کو غصہ توبہ کو باہر کہیں آتا ہو لوگوں پر, گھر میں ملازمین وہ تو ایسے ہو گئے. میں کہتا ہوں کچھ کہہ تو دو, کچھ تو کہہ دو بھائی, کچھ کہتی نہیں. کیسے کہتی ہیں توبہ, کیسے بات کرتی ہیں ملازمین سے؟ دیکھیں آپ سے کہا سے یہ کر لیں, آپ نے کیا نہیں, یہ دیکھیں یہ طریقہ تو نہیں ہوتا نا, اس کو تو نہیں اس طرح کرتے, دیکھیں کر لیں, چلے آئندہ کر لیجیے گا. تو یہ اس طرح سے ایک تو ہمارے ملازمین نہیں ہیں, ایک ہی ہمارے ساتھ ہوتے ہیں, باقی ہمارے تو گھر میں لفظ ملازمین نہیں بولتے کسی کو. ہمارے یہاں تو یہ سب بھائیوں کی طرح پیش آتی ہیں ان سے, وہ بھی ان کو باجی باجی سب اس طرح کرتے ہیں. ملازم ہمارے یہاں کوئی لفظ ہے, ہمیں تصور نہیں رکھا ملازم. ان کے جو ڈرائیور بھی ہیں تو عابد بھائی ہیں ہمارے لیے, کوئی اس کو ہم ملازم کا لفظ ہمارے یہاں. اچھا لیکن یہ توبہ ایسی کہتی ہیں؟ ہاں توبہ بس ایسی ہیں, میں آرام سے کہہ دیتی ہوں. مجھے کہتے ہیں پلیز آپ کبھی کسی بات پہ کوئی غصہ آپ کو ذرا بول دیا کرے, لیکن یہ کہ بس میں ایک ہفتہ کی کر سکتی ہوں. خاص کام کرتی ہے, کہتے چپ چپ چپ. یہ کس کو کہتے ہیں؟ آگے کیا ہوتا ہے وہ آن نہیں بتا سکتے, لیکن چپ چپ کے بعد جو ہوتا ہے وہ جلے بھائی آپ کو بتا دیں گے بعد میں. اوکے سر, ہم یہاں پر اپنا سیگمنٹ کلوز کریں. انکل کنگ کچھ کہہ دیجیے, اس کے بعد ہم گانا سنیں گے اور جب جب جو ایک زبردست اشعار ہے وہ آپ کی نظر کرنا چاہتا ہوں. آپ وہی کریے کہ کتنے ماؤ
कितनी माओ कितनी माओ के आंगन को हाँ। कितनी माओ के आंगन को फूलों से सजाया है तुमने हाँ। कितने लोगों को मक्का और मदीना दिखाया है तुमने अल्लाह अकबर माशाल्लाह और जितने दुश्मन जितने दुश्मन जितना भी गिराने की कोशिश कर ले ना गिरा पाएगा तेरे नाम के आखिर में वो नाम है जिसे चांद और सूरज भी करते हैं क्या बात है और अब हम गाने के साथ क्लोजिंग करेंगे थैंक यू सो वेरी मच कि पहली ईद आप लोगों ने हमारे साथ शादी के बाद पहली ईद हमारे साथ मनाई शादी के बाद पहली ईद पीटीवी पर ईद और जाहिर है कि आप सोच सकते हैं किस कस्बे पर उसी के आलम में ईद होगी ये क्या बात हुई आमिर भाई आमिर भाई मेरे साथ मतलब आप ऐसे नहीं मैं तो बता रहा हूँ कि पहली ईद पीटीवी पर पीटीवी का एक अपना मकाम है ना देखिए पीटीवी पीटीवी है गाना सुन लेते हैं जी हो गया तो मैं सोचता हूँ बिल्कुल कोठे उते आमाहिया हमारी भी ईद होनी चाहिए ना से कोठे उते आमाहिया कोठे उते आमाहिया चन भावे नीते चढ़िया मैनू तेरी लोड़ माहिया ये आपके लिए सर चिट्टा कुकड़ बने रे थे चिट्टा कुकड़ बने रे थे कासनी दुपट्टे वाली मुंडा सद के थे रे थे आप गाएंगे तो मैं बजा नहीं मैं तो आपके मैं आप जिस तरह बजा रहे थे कमाल बजा रहे मैं अभी कहाँ गाऊंगा मैं एक लाइन क्या गाऊंगा यही होना था प्यार होना था प्यार हुआ मेरे यार होना था प्यार मुबारक टू यू ब्रेक के बाद मिलते हैं